ये देखें माशाल्लाह नहीं क्या सीन। और थोड़ा ही बात होता है चाहिए जावा ओए चलो 6,000 रुपये का ये वाला मुर्गा बताया। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डी के आर बर्ड्स। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। एक मरतबा फिर हम मंडी पे आए हैं। ये देखें यहाँ पे भी माशाल्लाह से। और यहाँ पे बर्ड्स चेक करें, ये देखें माशाल्लाह। ये लोग एक दिमाग पे कबूतर आगे साइड पे माशाल्लाह। ये चीजें के पास यहाँ पे पड़ी हुई हैं। ये मेरे पास ये हमारे पास यहाँ पे कबूतर पड़े हुए हैं। ये बाइक कबूतर चेक कर रहे हैं, पता करते हैं क्या सीन। तो क्या से पूछते हैं कौन सा कबूतर देखा है दिमाग में कौन से? ये सेबो वाला कबूतर जल्दा, ये उड़ाई वाला होता है। उड़ाई वाला होता है चाहिए बाजीदार है। ये देखें चेक कर रहे हैं कबूतर को जरा। ये पर बहुत मतलब ऐसे नहीं लोग मैं तो सस्ते ले गया था तो कह रहे हैं 1800 रुपए की जोड़ी, सही है। और एक मादी पड़ी हुई है उसको कह रहे हैं 800 रुपए दे दें। ये तो बहुत ज्यादा आप रेट, क्योंकि मैं पिछले मतलब 3 दाने लेके गया था, 1000 रुपए में लेके गया था, सॉरी 900 में लेके गया, 300 पर पीस लेके गया था। ये चूजे भी तो पड़े हैं। ये इधर भी दोस्त लगे ये चेक करें। यहाँ पे कबूतर भी है, फिर बाकी यहाँ पे भी नीचे लगे हुए हैं। यहाँ पे जो खरगोश थे वो वाले क्यूट से बच्चे, और हमारी डील नहीं कर सकी, बहुत एक्सपेंसिव बता रहे थे तो हमारी डील नहीं हो सकी यहाँ पे। तो चलते हैं कहीं और देखते हैं। यहाँ पे डक्स मुझे नजर आ गई, ये चेक करें। जी जी मुर्गे नजर आए, मुर्गे नजर आए, पूछते हैं कौन से जावा है, जावा को क्या रेट है? 2500 देखें इसका काम ही लगा हुआ है। समय आपको मुर्गी है हमने देखी ये वाली, इसकी प्राइस बता रहे हैं 7000। चेक करें माशाल्लाह। ये देखें भाई, ये कौन सी ब्रीड है? वाइट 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 हीरा। ओए चलो निकलो ये जी है मुर्गी, इनको पसंद है ये कि ये पूरा टिकटॉक चढ़ाओ 3500 रुपये ये बता रहे हैं। बाकी लोग आपसे खुदा न कसम क्या बोलते ये चेक करें माशाल्लाह, इन्होंने रेट बताया है। तुसी क्या कहते हो भाई? बताया 3500 फाइनल 3500 रुपये बता रहे हैं ये। भाई आप क्या बोल रहे हैं? भाई आप ओए 5,500 और ये 3500 रुपये ज्यादा तो नॉर्मल को कट देने सब तो काट इसकी बेचने काट पहली बार 6,000 रुपये का ये वाला मुर्गा बताया जी इन्होंने। ये देखें भाई, ये किहड़ी ब्रीड है? मियाँ वाली है जी। इसका बता रहे हैं कितना? 6,000 रुपये। 6,000 रुपये इसका बताया इन्होंने, मियाँ वाली ब्रीड का। माशाल्लाह से इसके करने भी चेक कर माशाल्लाह। मुर्गी 4,000 में,
अभी इधर आए हुए हैं, मंडी में इतने ज़्यादा रश है कि बंदा आप क्या कहते, धूप भी बहुत ज़्यादा करेंगे, तो आप साथ साथ जो है सब्सक्राइब कर दें। बाकी आप देख सकते हैं सारा सीन लगे हुए हैं।